सर्दी तो पागलों वाली हो रही है। इनके साथ बैठे इन्होंने बड़ा जबरदस्त सेटअप करा दिया। इनका सिटिंग सेटअप है, बिल्कुल किचन के साथ ही है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू अहमद नईम ऑफिशियल चैनल। कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? अगर न्यू है चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि नई वीडियोस और अपडेट्स मिल सकें। अच्छा दोस्तों, इस वक्त मौजूद हूँ मैं भूरबन पे और यहाँ पे मैंने सोचा कि रात का टाइम है, भूख लग रही थी, कुछ खाया जाए। तो कुछ ख़ास तो नहीं मिल रहा, लेकिन कढ़ाई यहाँ पे अवेलेबल है। तो मेरे पीछे आप ये देख रहे हैं, तो मैंने सोचा इनके किचन से कढ़ाई बनवा ली जाए फ्रेश। तो थोड़ा सा यहाँ का भी आपको रिव्यू दे देते हैं कि इनका कैसा है खाना वाना। लेकिन ठंड इस वक्त कड़ाके की पड़ रही है यहाँ पे, और सेटअप भी इनका अच्छा सा यहाँ बैठने का, आउटडोर भी है, वैसे रूम सर्विस भी है, बट यहाँ बैठा जा सकता है। गोश्त की कटिंग हो रही है, ताज़ा गोश्त काट रहे हैं यहाँ। ये उन्होंने तेल डाल दिया इसमें। इनका किचन है, ये देखें जी, इनका सिटिंग सेटअप है, बिल्कुल किचन के साथ ही है। यहाँ पे खाना बना रहे हैं। साथ साथ यहाँ पे रोड भी चल रही है, ट्रैफिक का आना जाना लगा हुआ है। झंडे ये हर जगह पे दिखते हैं आपको। गोश्त फ्राई कर रहे हैं अभी ये। जब तक कढ़ाई बन रही है, बाहर कुछ लोग बैठे हुए अपनी आग जला रहे हैं। तो हम बात कर लेते हैं भूरबन की कि मैंने क्यों सेलेक्ट किया भूरबन। एक तो इसलिए सेलेक्ट किया कि ये तकरीबन मरी से कोई 11 किलोमीटर के डिस्टेंस पर है, और यहाँ पे मुख्तलिफ रिजॉर्ट्स हैं, जैसे कि आपका पीसी भूरबन है, ग्रैंड रिजॉर्ट भी है, बीच में रास्ता घड़ियाल कैंप से होता हुआ यहाँ पे आता है। तो इट्स अमेजिंग प्लेस टू स्टे, और हिल स्टेशन का बड़ा ज़बरदस्त किस्म का मज़ा है यहाँ रुकने का। कराची रोशनियों का शहर है, लाहौर बॉनफायर चल रही है, और पेशावर फूलों का, और सर्दी तो पागलों वाली हो रही है। ये कढ़ाई है, ये रोटी है, पानी, खाना यहीं अंदर बैठ के खाएंगे। सर्दी बहुत ज़्यादा थी, बाहर खाना नहीं हो सकता था, तो भाई अंदर बैठ के खाने को जो है खाना बताता हूँ वो कैसा बनाया उन्होंने।
A1 कढ़ाई है। मतलब मसाला टेस्ट बेहतरीन, मतलब फुल ओके वाला सीन है। शायद माल रोड पे ये टेस्ट अभी आम जगहों पे नहीं मिलता, तो इसका किचन बेहतर लगा मुझे। मैंने कहा यहीं से खा ले, माल रोड तो खाते ही रहते हैं। तो आप लोगों से खाने के बाद जो है इंशाल्लाह बात करूँगा। अच्छा तो दोस्तों, यहाँ पे बड़ी ख़तरनाक किस्म का बॉन फायर कर दिया है। बड़ी सही लकड़ी जो है मिली है, बड़ी बड़ी बल्लियाँ, और इनको जला लिया और ऐसी ज़बरदस्त आग हो गई है। अब मतलब सर्दी लग रहा है कि कुछ काबू आई है, वरना तो भाई बेकाबू थी ठंड। अब कराची वालों को तो वैसे ही ठंड ज़्यादा लगती है, ये आग ही थी जिसने को सहारा करा है। ये यहाँ पे भाई हैं हमारे, ये यहाँ होटल पे होते हैं, इनके साथ बैठे, इन्होंने बड़ा ज़बरदस्त सेटअप करा दिया। तो बाकी इस वक्त थोड़ी बहुत रौनक है, बस कुछ लोग बैठे हुए हैं इधर भूरबन में। अभी तो ऑफ सीजन है, तो सन्नाटा सही माहौल में बना हुआ है। अच्छा जी, बॉन फायर यहाँ पे चल रहा है और आग में बैठने का एक अपना मज़ा है। आग की जो गर्मी है, ऑब्वियसली चाहे जितनी ठंड हो जाए, मैंने तो माइनस तक में ये एक्सपीरियंस किया है कि आग में अगर आके बैठ जाओ, चाहे बर्फ़ भी पड़ रही है, तो काफ़ी सर्दी कंट्रोल हो जाती है। और ऐसी जगहों पे, स्पेशली जंगल में, पहाड़ों में, बॉन फायर का तो एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी मज़ा है। यहाँ कुछ लोकल लोग भी बैठे हुए हैं, इनके साथ ज़रा गपशप का भी प्लान बनाया हुआ है कुछ, तो इनसे जनरल गपशप लगाते हैं और आग का मज़ा लेते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, होपफुली आपको अच्छी लगी होगी। और इंशाल्लाह जो यहाँ का फर्दर ट्रिप है या नेक्स्ट डेस्टिनेशन है, उसको भी आपको मैं बताऊँगा। आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आपको उसकी डिटेल्स भी मिल जाए। ठीक है, फिलहाल मेरी तरफ से आपको खुदा हाफिज़।